जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल बेसिक टेक्निकल में। दोस्तों, आज इस वीडियो के जरिए हम बताने वाले हैं कि अपने मोबाइल के डायल पैड का टोन कैसे चेंज करें। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने मोबाइल की डायल पैड पर जाएं, ट्रिपल बार पर क्लिक करें। ट्रिपल बार पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा, जिसके बाद आपको सेटिंग पर क्लिक करना होगा। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपको एडवांस सेटिंग देखने को मिलेगा। एडवांस सेटिंग पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आपको डायल पैड टच टोन पर जाना होगा, यहाँ पर क्लिक किए। डायल पैड टोन्स में आने के बाद आपको इसे इनेबल करना होगा। इसके बाद टोन्स पर क्लिक करना होगा। तो दोस्तों, हमारे इस मोबाइल में पियानो कीज है, जिस पर हम क्लिक करते हैं। तो दोस्तों, चलिए देखते हैं कि डायल पैड का टोन्स किस तरह का होगा। तो सिंपली हम अपने डायल पैड पे आ गए हैं और चलिए कुछ नंबर टाइप करते हैं। तो हम अपना नंबर टाइप करते हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा वीडियो? तो वीडियो यदि आपको पसंद आया है तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।